Welcome to BJ Tech Forever. Hi, my name is ब्रजेश जायसवाल. फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने विंडोज़ से रिलेटेड ट्रिक लेकर आया हूँ. फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने एक ऐसी ट्रिक लेकर आया हूँ जिसको बहुत ही कम लोग जानते हैं और ये बहुत ही एक सुपर्ब ट्रिक है आपके पीसी को, डेस्कटॉप को, आपके लैपटॉप को सिक्योर रखने के लिए फॉर अनवांटेड गेस्ट से. मतलब अदर पर्सन से आप अपने पीसी को कैसे बचा सकते हो, कैसे सिक्योर कर सकते हो, मैं आज आपको बताऊंगा. फ्रेंड्स, मैं आज जिसकी बात कर रहा हूँ उस टूल का, वो एक टूल है फ्रेंड्स, मैं जिसकी आज बात कर रहा हूँ उस टूल का नाम है फ्रेंड्स सिस्की. फ्रेंड्स, सिस्की एक ऐसा यूटिलिटी है, सॉफ्टवेयर है जो इनबिल्ड आता है अपने विंडोज़ में, और ये 128 बिट में हमारी पूरी विंडो को फ्रेंड्स एनक्रिप्ट कर देता है. सपोज फ्रेंड हम यूज़र पासवर्ड यूज़ करते हैं हमारी विंडो को सिक्योर रखने के लिए, बट वो सफिशिएंट नहीं होता फ्रेंड्स हमारी विंडो को सेव रखने के लिए, बिकॉज मार्केट में काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं एज लाइक हिरेन, कॉनबूट, जो यूज़र पासवर्ड को ब्रेक कर देती है. बट फ्रेंड्स, सिस्की एक ऐसा एन्क्रिप्शन टूल है जिसे ब्रेक नहीं किया जा सकता. तो फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं इसको कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं. फ्रेंड्स, उसके लिए आपको विंडो की +R प्रेस करना होगा. मीन आपको रन पैनल फ्रेंड्स ओपन करना है. फिर आप यहाँ पे टाइप कीजिए SYSKEY एंड देन फ्रेंड्स एंटर. आप देखोगे एक सैम लॉक टूल ओपन होगा. फ्रेंड्स, यही है सिस्की. फ्रेंड्स, अब आपको अपडेट पे क्लिक करना है और अब फ्रेंड्स आपको पासवर्ड स्टार्टअप में क्लिक करना है. यहाँ पर आप पासवर्ड डाल दीजिए. कंफर्म पासवर्ड डाल दीजिए फ्रेंड्स. एंड फ्रेंड्स, आफ्टर दैट आप ओके पे क्लिक कर दीजिए. द अकाउंट डाटाबेस स्टार्टअप की वाज चेंज्ड. फ्रेंड्स, सिस्की अप्लाई हमारे सिस्टम पर हो चुका है. फ्रेंड्स, अब हम हमारे सिस्टम को रीस्टार्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह से ये वर्क करेगा. तो उसके लिए मैं हमारी वीडियो को यहीं पर स्टॉप करूँगा और अब बाय यूजिंग माय मोबाइल फ़ोन मैं अपना लैपी की विंडो को रिकॉर्ड करूँगा. फ्रेंड्स, विंडो स्टार्ट होने के बाद आपके सामने इस तरह से एक बॉक्स ओपन होगा जहाँ पर हमको सिस्की का पासवर्ड एंटर करना है. अब हम पासवर्ड एंटर करेंगे. फ्रेंड्स, इसकी एंटर होने के बाद ही यूज़र का पासवर्ड आएगा, अदरवाइज़ यूज़र आपको शो नहीं होगा. सो आपका पूरा विंडो सिक्योर रहेगा. फ्रेंड्स, ऐसे आप अपनी पूरी विंडो को एनक्रिप्ट करके सिक्योर रख सकते हैं. अब फ्रेंड्स, हम सिस्की को कैसे हटाएं, उसके लिए फ्रेंड्स दोबारा आपको सिस्की टूल ओपन करना होगा. उसके लिए विंडो की प्रेस कीजिए एंड
रन कमांड में आपको सिस्की एंटर करना है, SYSKEY। फिर आपको एंटर करना है फ्रेंड्स। सैमलॉक टूल अब फ्रेंड्स ओपन हो गया है। अब हम अपडेट पर क्लिक करेंगे और फ्रेंड्स सिस्टम जनरल पासवर्ड्स यहाँ पर चेक मार्क कर देंगे। स्टोर स्टार्टअप की लोकली पे चेक मार्क करके ओके कर देंगे और हमारा करंट में पासवर्ड था उसको फ्रेंड यहाँ पर एंटर कर देंगे। आफ्टर दैट हम ओके कर देंगे। इस तरह से फ्रेंड्स हम सिस्की पासवर्ड को एंटर कर सकते हैं और हटा भी सकते हैं। इस तरह से आपकी पूरी फ्रेंड्स सिक्योर रहेगी और कोई भी अनवांटेड गेस्ट या अननोन पर्सन आपकी इजाज़त के बिना आपके पीसी लैपी को ओपन ही नहीं कर पाएगा और ना ही कोई आपके लैपटॉप में कॉनबूट या हिरेन जैसे सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करके यूज़र के पासवर्ड को ब्रेक कर पाएगा। तो आई होप फ्रेंड्स आपको हमारा ये ट्रिक काफ़ी पसंद आए। तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब अस ऑन यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। हैव अ गुड डे फ्रेंड्स।